संकर सेलो चैनल पर आप सबका स्वागत है आप सबको मेरा नमस्कार नीम्बू का भाव आसमान को चूरा है इसे सम्मंदित मेरी एक छोटी ची पैरी ची कविता है जो आपके सामने प्रस्तूत है कि नीम्बू का भाव सारे रिकोर्ड तोड़ रहा है पहले आदमी नीम्बू को निचोड़ता था अब नीम्बू आदमी को निचोड़ रहा है नीम्बू को देखकर आदमी मुठी को कसता है क्योंकि नीम्बू आदमी की जेव को डसता है निम्बू आशमान की उचाई का परिंदा हो गया अरे फलों का राज़ा भी उसके सामने सरमिंदा हो गया हालांकि सलाद से भरी थाली बरातियों के पास है फिर भी निम्बू के बिना दाल की पहली उदास है डाल की पहली उदास है नीम्बू महंगाई के इतियास में नए पन्ने जोड़ रहा है पहले आदमी नीम्बू को निचोड़ता था अब नीम्बू आदमी को निचोड़ रहा है अरे रसोई में नीम्बू की गिंती बार बार होती है नीम्बों को सुरक्षित रख कर ही गरवाली सोती है जो नीम्बों दूसरों की नजर उतारने के काम आया है आज उस नीम्बों के ही नजर लगने का प्रेगाम आया है अरे जो ख्रीज में दो चार नीम्बों खरीद कर रख देता है वो तो खुद को टाटा बिड़ला ही समझ लेता है खास हो या आम हर कोई नीम्बू से नाता तोड़ रहा है पहले आदमी नीम्बू को निचोड़ता था अब नीम्बू आदमी को निचोड़ रहा है गरीब को तो नीम्बू ने अपने नाम से ही टरा दिया है और अमीर को भी अपने आगे पानी बढ़ा दिया है जो कोई रोज नीम्बू पानी पीने के लिए आड़ेगा याद रखना जो कोई रोज नीम्बू पानी पीने के लिए आड़ेगा तो समझ लेना उसे तो लोन ही लेना पड़ेगा उसे तो लोन ही लेना पड़ेगा पता नहीं नीम्बू कब तक जनता के कान कुतरेगा अरे हम तो नीम्बू का नाम उस दिन लेंगे जब भाव उतरेगा हर कोई नीम्बू पानी पीने की आदत छोड़ रहा है पहले तो आदमी नीम्बू को निचोड़ता था मगर अब नीम्बू आदमी को नीचोड़ रहा है जय हिन जय भारत